हेलो एवरीवन। आज हम बात करने जा रहे हैं कुछ इम्पोर्टेंट सायरप के बारे में। तो बिना देरी किए आज का टेसन चालू करते हैं। चलिए तो सबसे पहले बात करते हैं साइमन सायरप के बारे में। इसका इस्तेमाल कब किया जाता है? इसका इस्तेमाल भूख को बढ़ाने में और वजन बढ़ाने में और कुपोषण के शिकार बच्चों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसे सुबह शाम 5 ml लेनी चाहिए। दूसरे नंबर पर बात करेंगे अपन आर्बिटोन के बारे में। इसमें क्या पाया जाता है? इसमें आयरन, विटामिन B12, फॉलिक एसिड पाया जाता है। इसे कब यूज में लेना चाहिए? इसे खून की कमी यानी एनीमा और साथ में लो हीमोग्लोबिन कम होने पर लिया जाता है। तीसरे नंबर पे आती है जिंकोविट सायरप, जो कि एक मल्टीविटामिन और मल्टी मिनरल्स का कॉम्बिनेशन है। इसका यूज प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में किया जाता है, यानी कमजोरी को दूर करती है और ताकत आपको प्रदान करती है। चौथे नंबर पे आती है अपनी साफी सायरप, जो कि खून को साफ करने में मदद करती है, साथ में एक्ने यानी मुहासे ठीक करने में मदद करती है और साथ ही फीवर को भी दूर करती है। इसकी मात्रा सुबह खाली पेट 5 ml, खाना के बाद 5 ml और रात में सोते समय 5 ml प्रतिदिन इस्तेमाल करना चाहिए। डोज पूरा करना चाहिए, 1 cc का तो जरूर उपयोग करना चाहिए। इसके बाद आती है नीरी सायरप। इसे कितनी दिन में कितनी बार लेना चाहिए? इसे दिन में 2 बार 10-10 ml लेना चाहिए, सुबह शाम। बीटी मतलब सुबह शाम। और बच्चों के लिए 5 ml दिन में 2 बार सुबह शाम देनी चाहिए। इसका इस्तेमाल किडनी स्टोन यानी पथरी, UTI यूरिन में इन्फेक्शन और किडनी की कोई भी समस्या के लिए यह वरदान सिद्ध होती है। यानी किडनी में कोई सी भी प्रॉब्लम हो, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और लास्ट में आती है अस्तालिन, जो कि सिप्ला कंपनी द्वारा निर्मित है। इसमें साल्बुटामोल पाया जाता है। इसका इस्तेमाल दमा के केस में किया जाता है। चलिए दोस्तों, तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।